तो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू हर्षित एम टेक वीडियो। तो भाई आज मैं आपको बताऊंगा कि आप नो कॉपीराइट साउंड इफ़ेक्ट कहां से ले सकते हैं। जैसे कॉमेडी वीडियो हो गया या ब्लॉग हो गया या इंस्टाग्राम पर कोई भी रील हो गई, इसमें जो है आप नो कॉपीराइट साउंड इफ़ेक्ट कैसे लगा सकते हैं। अगर आप जैसे कहीं अदर प्लेटफॉर्म से आप डाउनलोड करेंगे तो उसमें आपको यूट्यूब पर या फेसबुक पर कॉपीराइट आने के चांसेस रहते हैं, और आता भी है, चांसेस क्या आता भी है। तो आपको मैं बताऊंगा कि आप नो कॉपीराइट म्यूजिक कहां से ले सकते हैं। तो आप बने रहिए वीडियो में, और जितने भी लोग भाई नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना और बेल आइकन को जरूर से दबा लो और एक लाइक कर दो। कमेंट में बताओ कि भाई वीडियो कैसी लगी, तो मैं आपको आगे जो आगे की वीडियो है उसको स्क्रीन रिकॉर्डर से बताऊंगा कि आप जो है नो कॉपीराइट म्यूजिक कहाँ से ले सकते हैं या फिर साउंड इफेक्ट। तो बने रहिए वीडियो में, मैं आपको बताऊँगा। तो भाई सबसे पहले आपको आ जाना है अपने गूगल पर। गूगल पर आने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है माई इंस्टेंट। फ़िलहाल मैंने सर्च कर रखा है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ सर्च करके, माई इंस्टेंट। ठीक है, आपको जैसे ही ये सर्च करोगे तो आपको जो पहली वेबसाइट मिल रही है आप इस पर क्लिक कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद आपको देखो ये इतने सारे साउंड इफ़ेक्ट मिल जाएंगे। मैं आपको चला कर भी दिखाता हूँ। देखो जैसे ये हो गया, हाँ, जैसे ये वाला हो गया, ये देखो। तो ये जो आप कॉमेडी वीडियो में अगर आप इसे यूज करेंगे तो आपके रील वायरल होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। अब आपको मैं बताता हूँ कि इसको आप डाउनलोड कैसे करेंगे। आपको इस पर सिंपली नीचे आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगर आप इसको किसी के पास शेयर करना चाहते हैं, इस वीडियो का लिंक लेना चाहते हैं, तो आप यहाँ से कॉपी लिंक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको डाउनलोड करना है तो आप यहाँ पर डाउनलोड फाइल कर दीजिए, तो आपका जो है फाइल डाउनलोड हो गया। अगर आपको कोई सा म्यूजिक सर्च करके लिखना है तो आप जो है यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं। जैसे मैंने सर्च किया, मैं यही वाला म्यूजिक सर्च कर रहा हूँ, फा। देखो मैं इसको सर्च किया, ये आ गया। देखो ये देखो, ये पूरा जो है म्यूजिक जो है आ गया। तो ये जो है बिना कॉपीराइट म्यूजिक है, तो आप इसको आराम से यूज कर सकते हैं अपने वीडियो में। और आप लगा लीजिए। यहाँ से डाउनलोड करने के बाद आप BN ऐप पे चले जाइए, वहाँ से जो है लगा लीजिए, या काइन मास्टर ऐप है वहाँ से आप इसको लगा सकते हैं। तो आपको जहाँ से जो ऐप आप चलाते हैं उससे आप लगा सकते हैं। तो भाई आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर आप वीडियो पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना, बेल आइकन ज़रूर से दबा लो, क्योंकि अगर मैं कोई भी वीडियो डालूँगा तो आपको उससे जो है आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना, वीडियो में लाइक कर दो, एक प्यारा कमेंट भी कर दो कि वीडियो आपको कैसी लगी। तो सभी से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।